Hi students, a very warm welcome to you all to this chemistry session. So all of you, in this recorded lecture we are going to cover electrical and magnetic properties of solid state. Okay, so let's start. Now, based on electrical properties, solids are been classified as conductor, insulator and semiconductor. ठीक है, अभी conductors are very good conductor, means the efficiency of conduction of electricity is very high. They are good conductors, means electricity उन लोग बहुत efficiently conduct करते हैं. So mostly metals are the good conductors of electricity. Now conductivity range of them is from 10 raised to 4 to 10 raised to 7 ohm inverse meter inverse. Now insulator, what are insulators? Insulators are the solids which don't conduct electricity. The efficiency of conduction is very low. Or hum log aisa bhi bol sakte hain, all non-metals are insulator, they don't conduct electricity. Now next is semiconductor. Semiconductor ka conductivity is between the conductor and insulator, means it is not as good as conductor but it is not as bad as insulator also. So iska conductivity range jo hai wo 10 raised to minus 6 to 10 raised to 4 ohm inverse meter inverse ke beech mein hota hai. तो अभी इन लोग को अपने को विल स्टडी कि कंडक्टर्स इलेक्ट्रिसिटी क्यों कंडक्ट कर पाते हैं, इंसुलेटर क्यों नहीं करते हैं. सो विल स्टडी इट इन दिस वीडियो. सो नाउ कंडक्टर, यू कैन सी हियर. नाउ मेटल्स आर मोस्टली कंडक्टर. तो जैसे अभी मैंने मैग्नीशियम ले लिया. सो मैग्नीशियम इज व्हाट, 1s2 2s2 to P6, 3s2, Cp0, Cd0. So यहाँ पे ये जो है 3s जो है वो इसका वैलेंस शेल है. इलेक्ट्रॉन इज प्रेजेंट इन वैलेंस शेल. वैलेंस इलेक्ट्रॉन इज प्रेजेंट इन वैलेंस शेल. नाउ वैलेंस शेल इज ऑल्सो नोन एज वैलेंस बैंड. व्हाट इज वैलेंस बैंड? इट हैज लो एनर्जी लेवल. ओके, अभी इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट होने के लिए आइदर इलेक्ट्रॉन्स को मूव करना पड़ता है फ्रॉम वन प्लेस टू अनदर प्लेस, और आयंस को मूव करना पड़ता है फ्रॉम वन प्लेस टू अनदर प्लेस. सो ये जो इलेक्ट्रॉन है एस के अंदर का, व्हेन इट विल मूव टू पी और टू डी, इलेक्ट्रिसिटी विल गेट कंडक्टेड. सो ये जो शेल्स है इसको मैं क्या बोलूंगी, कंडक्शन बैंड. दिस आर द कंडक्शन बैंड. सो व्हेन इलेक्ट्रिसिटी वैलेंस बैंड से कंडक्शन बैंड की तरफ मूव करता है, इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट होता है. अगर नहीं मूव होगा तो इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट नहीं होगा. इट इज एज सिंपल एज दैट. कंडक्शन बैंड का एनर्जी लेवल कैसा होता है? हाई होता है. इट हैज हाई एनर्जी लेवल. ओके, सो एज यू कैन सी हियर, ये जो ब्लू वाला जो है वो वैलेंस बैंड है और ये कंडक्शन बैंड है. इसके अंदर इलेक्ट्रॉन्स होते हैं. नाउ इफ दिस इलेक्ट्रॉन्स विल मूव टू कंडक्शन बैंड, इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट होगा. यू कैन सी हियर दे आर गेटिंग ओवरलैप्ड. कंडक्शन बैंड और वैलेंस बैंड एक दूसरे को क्या कर रहा है? ओवरलैप कर रहा है. सो ओवरलैप करेगा तो इलेक्ट्रॉन्स इजिली क्या कर सकते हैं, जम्प कर सकते हैं फ्रॉम वन फ्रॉम वैलेंस बैंड टू कंडक्शन बैंड, एंड देयरफॉर इलेक्ट्रिसिटी क्या होता है, कंडक्ट होता है यहाँ पे. दिस इज क्लियर ऑल ऑफ यू. सो नाउ लेट अस डिस्कस इंसुलेटर. नाउ यू कैन सी हियर, दिस इज वैलेंस बैंड एंड दिस इज कंडक्शन बैंड.
Now, energy gap between the valence band and conduction band is very large. The energy gap is very large. The energy gap is very large. So, energy gap large होने के वजह से क्या होगा? What will happen because of high energy gap? Electrons from valence band cannot jump to conduction band में jump नहीं करता है and therefore no conduction of electricity. Now why it is not able to jump? That is because of large energy gap between valence band and conduction band. And ये जो large gap है इसको ही forbidden zone बोलते हैं. When energy difference between the valence band and conduction band is very large, so that particular gap is known as forbidden zone. Okay. Now let us discuss semiconductor. Now in semiconductor also, this is valence band and this is conduction band. Now the gap between the valence band, energy gap between valence band and conduction band is very small, and therefore simply increasing the temperature, electrons get excited and jumps from valence band to conduction band to conduct electricity. So who are the semiconductors? Silicon and germanium are used in semiconductor. So silicon is 284, 4 electron in outermost shell, 14 group element. So it will make 4 covalent bonds. So iska aisa silicon ka kya hota hai? Dense network hota hai semiconductor mein. Okay. So now if there is no impurity present in semiconductor, then it is intrinsic semiconductor. It is intrinsic semiconductor. But iska jo efficiency hota hai, that is less. Efficiency to conduct electricity is less in intrinsic semiconductor. Okay, so to increase the conduction of electricity, efficiency increase karne ke liye, uske andar kya karte hai? Semiconductor ke andar impurity add karte hai, and that is known as doping. That is known as doping. The process in which impurity from group 13 and 15 is added to semiconductor to increase its
कंडक्शन ऑफ इलेक्ट्रिसिटी इज नोन एज डोपिंग. By using doping, extrinsic semiconductor is made. So, what is extrinsic? Externally impurity is added to silicon and germanium. So it is known as an extrinsic semiconductor. Now suppose 13 group impurities are added. So 13 group जो है वो पी टाइप सेमीकंडक्टर बनाएगा. कैसे, क्यों, क्या, ये आगे हम लोग डिस्कस करेंगे. एंड इफ 14 ग्रुप का इम्प्योरिटी ऐड कर रहे हैं हम लोग, सॉरी 15 ग्रुप का, सो इट फॉर्म्स एन टाइप ऑफ सेमीकंडक्टर. कैसे, क्यों, क्या, ये सब अभी हम लोग आगे डिस्कस करेंगे. सो लेट्स start with n type of semiconductor. So in n type of semiconductor, मैं पहले क्या करती हूँ, सिलिकॉन का एक प्रॉपर नेटवर्क बना लेती हूँ. सिलिकॉन हैज 4 इलेक्ट्रॉन इन आउटरमोस्ट शेल, सो इट विल मेक 4 बॉन्ड. I know some bonds are missing. I am going to make it. ठीक है. Now n type semiconductor. N type of semiconductor कभी बनता है when 15th group elements are added to this network. N-type semiconductor is formed. So now, for example, if I take phosphorus, it is 285. It has 5 electron in outermost shell. So अभी मैं क्या करती हूँ, यहाँ पे कुछ सिलिकॉन को मैं रिप्लेस कर देती हूँ बाय फॉस्फरस. ठीक है, जैसे मैंने यहाँ पे ऐड किया. सो फॉस्फरस क्या करेगा, 5 इलेक्ट्रॉन्स है तो ये इसने 4 बॉन्ड्स तो बना लिया ना, 1 इलेक्ट्रॉन इज फ्री. सिमिलरली ये फॉस्फरस ने भी 5 में से 4 इलेक्ट्रॉन्स ने बॉन्ड बनाया, एक फ्री है. दिस इज फ्री इलेक्ट्रॉन. नाउ दिस फ्री इलेक्ट्रॉन विल मूव in entire circuit, entire network, and it will conduct electricity. So electricity is conducted by
किसके वजह से कंडक्ट हुआ है? इलेक्ट्रॉन के वजह से. इलेक्ट्रॉन इज नेगेटिवली चार्ज. एन फॉर नेगेटिव, एन फॉर एन टाइप. देयरफॉर इट इज नोन एज एन टाइप सेमीकंडक्टर. ओके, नाउ सिमिलरली हम लोग क्या करते हैं, पी टाइप पढ़ते हैं. बट मैं सबसे पहले यहाँ पे सिलिकॉन का नेटवर्क बना लेती हूँ. So now here, when 13 group elements are added to silicon or germanium, it forms p-type semiconductor. For example, मैं बोरॉन ले लेती हूँ. 2, 8, 3, 3 इलेक्ट्रॉन इन आउटरमोस्ट शेल. तो अभी मैं क्या करती हूँ, यहाँ पे 3 इलेक्ट्रॉन्स को मैं रिप्लेस कर देती हूँ, सॉरी कुछ सिलिकॉन को मैं रिप्लेस कर देती हूँ बाय बोरॉन. अब बोरॉन के पास में 3 इलेक्ट्रॉन्स हैं, तो ये 3 जनों के साथ में बॉन्डिंग करेगा. इधर क्या होगा, ये बॉन्ड ही नहीं रहेगा. इसका इलेक्ट्रॉन फ्री रहेगा और यहाँ पे क्या हो जाएगा, होल. व्हेन नथिंग इज देयर, देयर इज अ होल. दिस इज होल. Now, hole is positively charged. This electron is negative. So, ये electron attract करेगा इसको और इसके अंदर jump करेगा. इधर. अभी ये electron इधर गया, means इधर कुछ नहीं है, तो यहाँ पे hole आ गया. Hole is positive. So, ये electron, ये electron, ये electron इसको attract करेगा. बट यहाँ पे क्या होगा, कोई एक ही इलेक्ट्रॉन क्या कर सकता है, अट्रैक्ट कर सकता है. तो सपोज ये वाला इलेक्ट्रॉन ने उसको अट्रैक्ट किया, ठीक है, तो ये इलेक्ट्रॉन क्या करेगा, उसके अंदर जंप करेगा. तो इधर होल क्रिएट हो गया. अब ये होल, ये जो होल को है, सपोज अभी ये इलेक्ट्रॉन ने अट्रैक्ट किया, सो दिस इलेक्ट्रॉन विल गेट जंप हियर, सो होल विल गेट क्रिएटेड हियर. नाउ सपोज दूसरे ये वाले इलेक्ट्रॉन ने किया अट्रैक्ट, तो ये इलेक्ट्रॉन इधर जंप करेगा, फिर इधर होल. नाउ यू कैन सी हियर, ये होल जो है वो यहां से यहाँ पे मूव किया, मींस इट इज मूविंग. होल इज मूविंग फ्रॉम वन प्लेस टू अनदर प्लेस. And also conducting the electricity. Electricity is conducted by positive hole. Electricity is conducted by positive hole. P for positive, P for P type semiconductor.
नाउ दिस इज ऑल्सो नोन एज इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट इम्प्योरिटी, क्योंकि ये लेस है ना इलेक्ट्रॉन यहाँ पे, इसीलिए. वेयर एज एन टाइप इज नोन एज इलेक्ट्रॉन रिच, क्योंकि यू कैन सी देर आर मोर नंबर ऑफ, यहाँ पे इलेक्ट्रॉन एक्सेस में प्रेजेंट है और वहां पे इलेक्ट्रॉन का डेफिशिएंसी हुआ, इसके वजह से होल हुआ. सो देयरफॉर दिस इज नोन एज इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट स्पीशीज. सो दिस वॉज ऑल अबाउट सेमीकंडक्टर. अभी नेक्स्ट है मैग्नेटिक प्रॉपर्टीज ऑफ सॉलिड. सो यू कैन सी हियर दिस इज न्यूक्लियस. न्यूक्लियस के सराउंडिंग ऑर्बिट है, ऑर्बिट के अंदर इलेक्ट्रॉन है, एंड वो इलेक्ट्रॉन क्या करता है, स्पिन करता है. इलेक्ट्रॉन इन ऑर्बिट स्पिन्स. स्पिन्स दो डायरेक्शन में होता है, क्लॉकवाइज एंटी क्लॉकवाइज. और उसके वजह से मैग्नेटिक प्रॉपर्टीज अराइज होती है. नाउ फॉर एग्जांपल यू हैव वन ऑर्बिटल, एवरी ऑर्बिटल हैज टू कैपेसिटी टू होल्ड टू इलेक्ट्रॉन. एक इलेक्ट्रॉन क्लॉकवाइज मूव करेगा, दूसरा इलेक्ट्रॉन एंटी क्लॉकवाइज मूव करेगा. क्लॉकवाइज है इसीलिए ये प्लस हाफ है, एंटी क्लॉकवाइज है इसीलिए माइनस हाफ है. ओके, नाउ प्लस हाफ माइनस हाफ विल कैंसिल ईच अदर एंड देयर विल बी जीरो मैग्नेटिज्म, देयर विल बी नो मैग्नेटिज्म. बट वही अगर मेरे पास में एक ऑर्बिट है जहां पे एक ही इलेक्ट्रॉन है तो वो क्या करेगा, क्लॉकवाइज मूव करेगा एंड इट विल बी अ प्लस हाफ. तो यहाँ पे क्या होगा, मैग्नेटिज्म एग्जिस्ट होगा. सो मैग्नेटिज्म एग्जिस्ट ड्यू टू प्रेजेंस ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स. ओके, नाउ बेस्ड ऑन मैग्नेटिज्म सॉलिड्स आर बीन क्लासिफाइड एज डायमैग्नेटिक, पैरामैग्नेटिक, फेरोमैग्नेटिक, एंटी फेरोमैग्नेटिक, फेरी मैग्नेटिक. तो अभी हम लोग ये हर एक को डिटेल में स्टडी. डायमैग्नेटिक. नाउ इन डायमैग्नेटिक सॉलिड are weakly repelled. They are weakly repelled by magnetic field. They do not contain अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स. अभी जस्ट मैंने बताया ना, मैग्नेटिज्म एग्जिस्ट विथ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स, पर यहाँ पे अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन ही नहीं है. जैसे अभी मैंने वाटर ले लिया, तो यू कैन सी ऑल आर पेड, NaCl, ऑल आर पेड, बेंजीन, ऑल आर पेड, नो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट. सो देयरफॉर वीकली रिपेल्ड, एकदम कम मैग्नेटिज्म शो करता है, नेग्लिजिबल मैग्नेटिज्म शो करता है. नेक्स्ट इज पैरामैग्नेटिक. तो पैरामैग्नेटिक जो है, इट इज अ इट शो मैग्नेटिज्म. दे आर अट्रैक्टेड by magnetic field. They are attracted by magnetic field. They are temporarily magnet.
shows magnetism only in presence of magnetic field. They have very less number of unpaired electrons. For example, अगर मैं Cu2+ लेती हूँ तो कॉपर का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या है? 4s1 3d10. सो 4s1 एक इलेक्ट्रॉन, 3d10. Cu2+ यानी दो इलेक्ट्रॉन किसने दिया है? एक इधर से दिया, एक इधर से दिया. सो अभी यहाँ पे वन अनपेड इलेक्ट्रॉन इज प्रेजेंट. सो वेरी लेस नंबर ऑफ अनपेड इलेक्ट्रॉन्स आर प्रेजेंट. सो इट इज पैरामैग्नेटिक. जितने ज्यादा अनपेड इलेक्ट्रॉन्स उतना स्ट्रॉन्गर विल बी दी मैग्नेटिज्म. नाउ Cu2+ के अलावा ऑक्सीजन, बाय ऑक्सीजन इज पैरामैग्नेटिक. अगर हम लोग वैसे स्ट्रक्चर से देखेंगे तो उसके अंदर डायमैग्नेटिक नहीं है. मीन्स दे इट शुड बिहेव डायमैग्नेटिक, बट विथ हेल्प ऑफ MOT इन 11th स्टैंडर्ड यू मस्ट हैव स्टडीड ऑक्सीजन इज पैरामैग्नेटिक. इट हैज वन अनपेड इलेक्ट्रॉन. देन Fe3+ इज ऑल्सो एन एग्जाम्पल ऑफ पैरामैग्नेटिक. Chromium 3+ इज ऑल्सो एन एग्जाम्पल ऑफ पैरामैग्नेटिक सॉलिड. Ferromagnetic solid. Now these are the ferromagnetic. They are permanent magnet. They are permanent magnet. They show magnetism even in absence of magnetic field. They have large number of unpaired electrons. For example, Fe, CO, nickel are ferromagnetic. Gadolinium are ferromagnetic. CrO2 is ferromagnetic. So, अगर मैं Fe देखती हूँ, Fe is what? Electronic configuration 4s2 3d6. So two electrons, 3d6, 1 2 3 4 5 6. So four unpaired electrons are present. So high number of unpaired electrons are present, and because of which it is showing strong magnetism. It is showing ferromagnetism. Okay. Now, अगर हम लोग कोबाल्ट देखेंगे, what will be the 4s2 3d7? So यहाँ पे three unpaired electrons. Nickel is what? 4s2 3d8, means two unpaired electron. So यहाँ पे four है, Fe में four है, cobalt में three है, nickel में three है. So magnetism सबसे stronger is in iron, फिर cobalt and फिर nickel. So जैसे जैसे number of unpaired electrons decrease होंगे, magnetism भी क्या होगा? Decrease होगा. This is clear all of you? Okay. So next वाला जो है, that is एंटी फेरोमैग्नेटिक सब्सटेंस.
एंटी फेरोमैग्नेटिक सब्सटेंस आर दिस आर दी सब्सटेंसेस विच आर एक्सपेक्टेड टू पजेस पैरामैग्नेटिज्म और फेरोमैग्नेटिज्म। बेस्ड ऑन अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स बट एक्चुअली पजेसेस जीरो मैग्नेटिक मूवमेंट, जीरो मैग्नेटिक मूवमेंट। अभी यहाँ पे तुम लोग देख सकते हो दिस इज गेटिंग कैंसल आउट, सब कैंसल आउट हो गया, सो देयरफॉर इट इज हैविंग जीरो मैग्नेटिक मूवमेंट एंड दिस इज ड्यू टू इक्वल नंबर ऑफ अपोजिट डायरेक्शन इलेक्ट्रॉन्स। सो इसका मैग्नेटिज्म इज लेसर देन डायमैग्नेटिक। डायमैग्नेटिक रिपल करता है बट नेग्लिजिबल मैग्नेटिज्म तो शो करता है, बट यहाँ पे जीरो मैग्नेटिक मूवमेंट है, सो इट इज वीकर देन डायमैग्नेटिक। फेरी मैग्नेटिक सब्सटेंस, नेक्स्ट इज फेरी मैग्नेटिक सब्सटेंस। These substances are expected to possess large magnetism, but net magnetic movement is very small. Now you can see here, ये cancel out हुआ, but दो तो है तो इसीलिए यहाँ पे magnetic movement कैसा है, छोटा है। Okay all of you, so this was all about the magnetic solids. So all of you with this NCERT solid state का theory is over. So all of you will read your homework is. What is your homework? You will make notes of electrical and magnetic property and plus you will study and come. In my next lecture, I am going to take oral on this. This is clear all of you? Okay. So I'll stop here. Bye bye. Take care.